हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है काजल और आप देख रहे हो MK इलेक्ट्रॉनिक्स। और आप देख सकते हो D-Tone कंपनी का एम्पलीफायर आया है मेरे पास। इसमें एक रजिस्टर जल गया है और जो ट्रांजिस्टर ख़राब हो गया तो साउंड नहीं आ रहा था, इसलिए लेके आया एम्पलीफायर का मालिक। तो अभी इसको रिपेयरिंग करेंगे। आप देख सकते हो, तो मैंने वोल्टेज चेक किया, देख सकते हो वोल्टेज चेक किया। इसमें ये जो ट्रांजिस्टर, दोनों काले वाला ट्रांजिस्टर, ये दोनों ट्रांजिस्टर मेरे को प्रॉब्लम दिखा रहा है और किसी ने इसको चेंज कर दिया पहले और नंबर भी गलत लगा दिया, 2073 लगा दिया। लेकिन इसमें रहता है तो 4007 या तो फिर 3055, मतलब 3055 या तो फिर 2073 ये लगा दिया। लेकिन इसमें 2073 नहीं रहता है, 4007 या तो फिर 3055 ऐसा रहता है। तो ठीक है, कोई बात नहीं, हम चेंज कर देते हैं। अब देख सकते हो ये जो दो ट्रांजिस्टर है नया लगा दिया किसी ने, तो ये इसमें ठीक से काम नहीं करेगा। तो इसको अब देख सकते हो मैंने खोल दिया और अभी मैंने ये वाला लगा था और मैं लगा देता हूँ। अभी देख सकते हो नया लगा देता, UTC कंपनी का। आप देख सकते हो 3055। आप देख सकते हो मैंने लगा दिया और एक रजिस्टर है, इसको भी चेंज कर देंगे। तो ऐसी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना दोस्तों। ऐसी नया नया वीडियो लाता हूँ मैं। और रजिस्टर को भी चेंज कर देते, रजिस्टर को भी चेंज कर दिया। वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो इसीलिए मैंने चेंज करके आपको देखा और साउंड भी सुन सकते हो। थैंक यू।